आज का वीडियो जो है इसको हम जो इसमें रनिंग और स्टार्टिंग में जो 4 वायर आता है उसको किस तरह से इसको वायरिंग किया जाता है इसके बारे में आपको बताऊंगा। आपको तो नहीं दिखाई दे रहा है, हल्का हल्का सा दिखाई दे रहा होगा। उसको रनिंग और स्टार्टिंग को किस तरह से इसका वायरिंग जो हमारा 3 वायर का कनेक्शन टर्मिनल कनेक्शन इसको बाहर किया जाता है उसको आपको इसका डिटेल्स में बताऊंगा। कौन सा कमान करना है, कौन कौन सा को जो कैपेसिटर में देना है, कौन सा रनिंग और किन स्टार्टिंग, इसके डिटेल्स में आपको बताऊंगा। जो पहली वाइंडिंग है वो स्टार्टिंग वाइंडिंग है और जो सेकंड वाइंडिंग है वो रनिंग वाइंडिंग है। अब इसको हम 3 वायर लिया हूँ। ये जो हम 3 कलर की ब्लैक रेड येलो कलर की वायर लिया हूँ, इस 3 कलर वायर को 4 जो एक एक वाइंडिंग का 2-2 टर्मिनल पॉइंट निकला है। तो इसको किस तरह से वायरिंग करना है देखो। अब इसका वायरिंग करूँगा। ये जो है देखो, हम इसको 3 वायर में इसका कनेक्शन करूँगा। हमारा जो रेड येलो और ब्लैक वायर है, रेड को कहाँ पे दूंगा और उसके बाद जो ब्लैक के कहाँ पे देना है, इस सारे के सारे आपको बताऊंगा। अभी एक ये जो 2 नंबर का पाइप है, अब इसको डाल देता हूँ एक रेड वाला में। चलो पाइप को डालने के बाद इसको डाल दिया हूँ। देखो ये रेड वाला वायर है, रेड पे डाल दिया हूँ। उसके बाद ये जो 4 पॉइंट है, इस पॉइंट को थोड़ा थोड़ा हम ब्लेड से उसको छील लेता हूँ, इसका जो कवर बाहर आ जाए। हो गया है, सबको 4 वायर को छील लिया हूँ। अब इसको लगाऊंगा। देखो जो ये जो हमारा रेड वायर है, ये जो रेड वायर है इधर साइड से एक रनिंग और एक स्टार्टिंग, दोनों को एक साथ ज्वाइंट कर लेना है। इसको देखो हम ज्वाइंट कर देता हूँ दोनों वायर को एक साथ। देखो ज्वाइंट कर लिया हूँ। उसके बाद हम उसको ये जो रेड वायर है उसको रेड वायर पे दूंगा। स्टार्टिंग और रनिंग को एक साथ लूपिंग करके आपको देना है रेड वायर में। इसको दे दिया हूँ जनरेटर पे। उसके बाद हमारा इसका काम कंप्लीट हो चुका है। अभी जो है स्लो पाइप है,
येलो का अभी जो हमारा 2 पॉइंट बचा है, जो कनेक्शन टर्मिनल पॉइंट 2 पॉइंट बचे हैं, उन दोनों को रेड में दे दिया हूँ। अभी जो येलो कलर का है इसको स्टार्टिंग वाइंडिंग में दूंगा। ये देखो स्टार्टिंग वाइंडिंग है, ये है स्टार्टिंग वाइंडिंग। यहाँ से इसको ज्वाइन कर देता हूँ। हो गया है देखो। और जो ब्लैक बचे हैं, ब्लैक में भी पाइप डाल देता हूँ। और ये जो रनिंग वाइंडिंग पे देना है, मैं उसको रनिंग वाइंडिंग पे दे देता हूँ। हो गया है देखो। अभी जो हमारा 3 वायर कंप्लीट हो चुका है। ये जो 3 वायर है, येलो ब्लैक रेड, इसमें हम सोल्ड कर देता हूँ। इसे हल्का सा सोल्डिंग पेस्ट लगाने के बाद इसे सोल्डिंग पेस्ट दे देता हूँ। अच्छा रहेगा, लूज नहीं रहेगा। अब इसको सोल्ड कर लेता हूँ। सोल्डिंग करने से अच्छा मजबूत उसका लूज प्रॉब्लम नहीं होगा। ये जो पूरा कंप्लीट हो चुका है देखो। स्टार्टिंग और रनिंग को जो रेड वायर दे दिया उसका मन कर दिया हूँ, और येलो कलर का स्टार्टिंग पे दिया हूँ, जो ब्लैक कलर का रनिंग पे दिया हूँ। हमारा इसका जो सोल्ड भी कर लिया हूँ, पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब इसको आपको सीरीज बोर्ड से टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। एक बार आपको मल्टीमीटर से टेस्ट करके दिखा देता हूँ। और एक जो ब्लैक प्रॉप को रेड में जो कॉमन वाला उसमें टच करता हूँ। ये जो है देखो स्टार्टिंग बाइंडिंग का है, 177 बता रहा है, रनिंग में ज़्यादा बताएगा। इसमें देखो 262 बता रहा है। ठीक है, हमारा इक्वल। मैं इसको फैन में चालू करके आपको चालू करके दिखाऊंगा। और इसका कंप्लीट हो चुका है। और ये जो वायर कल का दिख रहा है इसको लगा के इसको फिटिंग करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ से केबल टाइट लगा देता हूँ, इससे मजबूत रहेगा। हमारा पूरे इसका वायरिंग कंप्लीट हो चुका है। ये जो रोटर है उसको स्टेटर को हम यहाँ से लगा दूंगा। यहाँ से हम स्टेटर को लगा के पूरा A to Z क्लियर करके आपको दिखाऊंगा। हो गया है। जो ऊपर की बॉडी है ऊपर की बॉडी को लगा। अब इसका कैपेसिटर है, इसका कनेक्शन करूँगा। इसके कैपेसिटर को ब्लैक रेलो में इसको कैपेसिटर का दे लेता हूँ। ब्लैक रेलो में ये जो कैपेसिटर का है ब्लैक और येलो, इसको हम लगा दिया हूँ। ये जो रेड वायर है, रेड वायर को ऊपर में दे देता हूँ।
येलो को बीच में जो मिडिल में दे देता हूँ। और ब्लैक है जो उसको नीचे दे देता हूँ उसको। ऊपर का रेड वर्क खुल गया है, एक और लगा देता हूँ। इस तरह से हम लगा दिया हूँ। देखो ब्लैक और येलो को कैपेसिटर में दे दी, उसके बाद रेड को कॉमन वाला है ऊपर में दे दी। अभी इसको आपको टेस्टिंग करके दिखाऊंगा। कंप्लीट हो चुका है। इस पंखा का तो पूरा A to Z क्लियर हो चुका है। अब इसको टेस्टिंग करना बाकी है। अभी इसको टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ।